नमस्ते बहनों और भाइयों, बड़े ही कम शब्दों में आपको सुनाना चाहता हूँ उस साल का लोकप्रिय गीत ये बागुबुगे भगनी भागोदरी देवो ब्लूम क्लिम्न क्लिम्न ओम फट स्वाहा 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 ओम फट स्वाहा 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 ओम फट स्वाहा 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 ओम फट स्वाहा फट स्वाहा फट स्वाहा फट स्वाहा फट स्वाहा फट स्वाहा फट स्वाहा। आप सुन रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आप सुन रहे हैं अनुचित डीजे, अनुचित डीजे, अनुचित डीजे, पूर्वी फाटक, पूर्वी फाटक, पूर्वी फाटक, पूर्वी फाटक, इस्माइलगंज फूलपुर से, इस्माइलगंज फूलपुर से, इस्माइलगंज फूलपुर से, इस्माइलगंज फूलपुर से नए साल के शुभ अवसर पर, नए साल के शुभ अवसर पर, नए साल के शुभ अवसर पर, नए साल के शुभ अवसर पर आप सभी भाइयों का, आप सभी भाइयों का, आप सभी भाइयों का, आप सभी भाइयों का अनुचित डीजे, अनुचित डीजे, अनुचित डीजे, अनुचित डीजे स्वागत करता है, स्वागत करता है, स्वागत करता है, स्वागत करता है, स्वागत करता है। डर मत, डर मत, डर मत, डर मत, डर मत, मैं तुझे गोली नहीं मारूंगा। तूने मेरी मर्दानगी को ललकारा था, इसलिए मैं अकेला और निहत्था आया, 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 और निहत्था आया। बुढ़ी बाबा, बुढ़ी बाबा, बुढ़ी बाबा। काज डीजे बजावा था कि कौनो झुनझुना, अरे कादे का बजाओ, देख हम बजा कर सुनाते हैं, सुन ससुरा। अरे कार्य बंदरावा घूरत का है आहारी, काट के तो काम फेंक दे, काट के तो काम फेंक दे। अरे सारे हिजड़ा तो हिजड़न के फौज लेके चला है। अरे तोरे सर पे इतना पड़े कि तोरे सर का एको बार न बचे।
अनुचित डीजे अनुचित डीजे अनुचित डीजे अनुचित डीजे अनुचित डीजे